સારું એક વાત તો ખરી છે હો ભાઈ આપણી પાસેથી હાથી ભરા લગ્નમાં મૂકા કાંયા પસા પછા રૂપિયા ઉઘરાવ્યા પણ કાંઈ નહીં ને નસાવ્યું ખરી જે કર્યું બરાબર છે આપણું આપણે તેવજ નહીં લૂંટ્યું નસાવી ભલ ભલાને નસાવી દીધા આમ તો સારું કર્યું છે પણ હવે રાધિકાબેનના શરીમતને ત્યાં તે રાખવી જોઈશે આપણે પસા પછા ઉઘરાવવાનો પાછો એટલે અત્યારે હું અગાઉ ખાતા કહી દઉં फूल तैयारी में रह जाओ बीजू तो हूँ शाहरुख खान से किसी ने पूछा था कि क्या आप तीनों खान किसी मूवी में एक साथ काम कर सकते हैं उन्होंने हाँ। तो कहा था कि हम तीनों खान को बुलाने के लिए आपकी जेबें खाली हाँ, हो जाएंगी यार, लेकिन हाँ। मुकेश अंबानी की शादी में तीनों डांस कर रहे थे वो भी लुंगी के साथ <laughs> तो आप देखें कि मतलब इंडिया की इकोनॉमी कहाँ से कहाँ पहुंच गई हाँ। और हम बेचारे पाकिस्तानी ये देखें वेला बंदा अभी तक बेचारे की शादी नहीं हो गई है पैसे नहीं है वो कहाँ से कहाँ पहुंच गए और बेचारा अभी तक जहेज की टेंशन में बैठा हुआ है कुछ भी नहीं है आप देखें वहां पर मुकेश अंबानी की शादी में अमेरिका से लेके यूरोप तक मतलब एशिया से लेके कोई ऐसा बंदा नहीं था कि जो वहां पर मौजूद ना हो तो मैं ये बताता चलो मुकेश अंबानी की जो कंपनी है हाँ, रिलायंस उसका जो होल बजट है वो पाकिस्तान के एनुअल बजट से ज्यादा है हाँ। तो आप सोच सकती हैं कि हम कहाँ पे लाई कर रहे हैं और इंडिया वाले कहाँ पर है वो लोग चांद पे पहुँच गए और हम अभी तक पाकिस्तान में बैठे हुए हैं